देखो अब इसीलिए कहते हैं कि स्क्रिप्ट नहीं बनाते तो कम से कम नाम तो बता कर सकते हो। तो अमित परफॉर्मेंस प्रेशर में परफॉर्म करते हुए ये जो एसएसडी है ये सो हाय गाइस, वेलकम बैक टू जेट लैब टेक टिप्स। मैं हूं रजत द्विवेदी फ्रॉम जेट लैब टेक्नोलॉजीज। तो गाइस आज की इस वीडियो में हम लोग एक ऐसा पीसी बिल्ड करने जा रहे हैं। हाँ, मैं यहाँ पर हूँ गाइस, ये अमित है, ये हमारे सारे पीसी बिल्ड करते हैं यहाँ पर। तो आपको लग रहा होगा कि भाई मेरी आवाज तो आ रही है, बट मैं हूँ नहीं। ये अमित है, ये हमारे यहाँ पर पीसी बिल्ड करते हैं और आज आपके लिए स्पेशली एक पीसी बिल्ड करके दिखाएंगे। पर जो हम पीसी बिल्ड कर रहे हैं इसका बजट है 1,25,000 रुपए और ये पीसी बिल्ड विदाउट ग्राफिक कार्ड होने वाला है। तो फ्रॉम स्क्रैच अमित भैया करके दिखाएंगे कि नहीं दिखाएंगे? करके दिखाएंगे तो बोलो हाँ भैया। हाँ, तो हाँ करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर जो पीसी बिल्ड है ये ऑर्डर हमें आया है आंध्र प्रदेश से, मिस्टर मोक्षेश जी का। बहुत ही प्यारा नाम, बहुत ही अतरंगी नाम। तो इसके साथ इनकी रिक्वायरमेंट थी कि भाई ग्राफिक कार्ड लगाना कोई नहीं, पीसी करना है बहुत बेहतरीन वाला बिल्ड। तो यहाँ पर बेहतरीन बिल्ड के लिए बेहतरीन लोग को लेकर आ गए हम, जो कि यहाँ पर पीसी बिल्ड करेंगे। विशाल आपको अमित के साथ पूरी जर्नी दिखाएगा, मैं कमेंट्री करने के लिए तो दिखता ही रहूंगा आपको। तो जल्दी से पीसी बिल्ड चालू करते हैं। मैं आपसे मिलता हूं और अमित आपसे मिलता है इस छोटे से इंट्रो के। आप लोग भी अपने लिए कुछ ऐसा ही पीसी बिल्ड बाय करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर जाओ, jetlabtechnology.com हमारी वेबसाइट है। यहाँ पर आपको सभी के सभी पीसी बिल्ड्स मिल जाएंगे बहुत ही बेहतरीन ऑफर्स के अंदर। कस्टम पीसी बिल्ड हो, प्री बिल्ड पीसीज हो, सब कुछ बहुत बढ़िया प्राइसिंग के अंदर मिल जाएगा। आप चाहो तो अपने हिसाब से कोई कस्टम पीसी बिल्ड या फिर कोई कस्टम कंपोनेंट भी ऑर्डर कर सकते हो। आपके ऑर्डर करने के एक ही हफ्ते के अंदर आपको आपके सभी कंपोनेंट्स चाहे इंडिया के किसी भी कोने से बिलोंग करते हो डिलीवर हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप हमारे स्टोर पर आना चाहते हो, जेट लैब टेक्नोलॉजीज हमारी जो स्टोर है वो नेहरू प्लेस में अवेलेबल है। आप यहाँ पर आकर भी अपने सामने भी पीसी बिल्ड करवा सकते हो। ये मदरबोर्ड जो है ये MSI का वन ऑफ द मोस्ट प्रीमियम मदरबोर्ड है। जो मदरबोर्ड है MSI का Z790 टॉमहॉक वाईफाई, ये देखो जी इसका कवर, ठीक है जी। DDR5 वेरिएंट का मदरबोर्ड है। इसकी अनबॉक्सिंग आपको करके दिखाई दी है। वैसे MSI के डब्बों की बाहर सील होती नहीं, बट पता नहीं इसमें हमारे लिए स्पेशली सील लगा के दिए हैं। अंदर तो सील है ही है, अमित खोल ही रहा है। तो ये जो मदरबोर्ड है वन ऑफ द बेस्ट मदरबोर्ड्स इन द मार्केट। अगर आप Z790 बोर्ड के साथ कोई बिल्ड करना चाह रहे हो ना, पिच ब्लैक कलर में आता है ये मदरबोर्ड और आपको बहुत ही बेहतरीन परफॉर्मेंस निकाल के दे सकता है। VRM सेक्शन वन ऑफ द मोस्ट बेस्ट इन द मार्केट। बात आती है हमारे प्रोसेसर की। मदरबोर्ड पहले दिखा दिया यार अमित तुमने। प्रोसेसर की बात अगर कर लें तो i7 13700 के प्रोसेसर है। अनगिनत वीडियोस बना चुके हैं इस प्रोसेसर की, इतनी सारी वीडियोस बना चुके हैं, जो भी बोल लो वो कम है। ये प्रोसेसर भाई अभी अनबॉक्स करके दिखाएगा, आपको लगा कर दिखाएगा। ये जो प्रोसेसर है ये इंटेल का i9 12 जनरेशन 12900K से भी बेटर परफॉर्म कर सकता है। 13 जनरेशन का टॉप सेकंड ही मान लो आप। और ये जो प्रोसेसर है, आप चाहे गेमिंग कर रहे हो, एडिटिंग कर रहे हो, विदाउट ग्राफिक कार्ड कोई बिल्ड बनाना है इसके साथ बना लो, ऐसी संतुष्टि मिलेगी कि सब कुछ भूल जाओगे। तो भाई लगा दो जल्दी से इसको। अब इसके बाद बात कर लेते हैं स्टोरेज की। तो ऐसी स्टोरेज है जो 9 से 10,000 से नीचे मिलती नहीं थी मार्केट में। ये गीगाबाइट की Gen 4 7300 SSD है, जो कि 7300 मेगाबाइट्स पर सेकंड की रीड एंड राइट स्पीड दे सकती है। और इसमें आप मतलब इससे बेटर प्राइसिंग में 6000 के अंदर ये SSD है और इससे बेटर प्राइसिंग में ऐसी SSD नहीं मिलेगी। इसकी हीट सिंक की देखो, हीट सिंक का है भाई, हीट सिंक की ऐसी है कि आपको देख के मजा आ जाएगा। आप मदरबोर्ड की हीट सिंक भूल जाओगे। अमित भैया इस मशीन के बिना कहीं जाते नहीं है। ये कहते हैं कि भाई साहब अगर आपको हमसे बिल्ड कराना है ना, ये मशीन होनी जरूरी है, ये कसने वाला काम नहीं कर सकते। ये कहते हैं ये मशीन है हमारी, इसी के साथ ही हम नट कसे जाएंगे। जो छोटे छोटे नस है, नस कह रहा हूँ। CL30 वाली रैम यूज हो रही है। क्यों हो रही है? क्योंकि चाहिए रैम में स्पीड। CL30 G-Skill Trident Z5 यूज हो रही है। और ये जो रैम है DDR5 है, 16 GB की 2 स्टिक है इसमें, क्लॉक्ड एट 6000 MHz। तो गाइस यहाँ पर मॉड्यूल अपना रेडी हो गया है। मदरबोर्ड, प्रोसेसर, रैम, SSD सब कुछ लग गई है। अब ये जाएगी अपनी कैबिनेट के अंदर। किसके अंदर? कैबिनेट के अंदर। तो ये जो सेटअप है हम यहाँ पर कैबिनेट के अंदर डाल के फिर आपसे आगे मिलते हैं। कैबिनेट की बात चल रही थी, यहाँ पर हम कैबिनेट को ऑलरेडी खोल चुके हैं और ऐसी अश्लीलता पर हम आ चुके हैं जिसके कांच और बैक दोनों ही निकाल दिए हैं। तो जो कैबिनेट है यह लियानली की लैंडकूल 216 ARGB व्हाइट वेरिएंट। और ये जो कैबिनेट है ये आपको हमने ब्लैक वाले तो बहुत करके दिखाए हैं, ये वाला बिल्ड व्हाइट में है। और जो कूलर है, यहाँ पर आप जो कूलर देख सकते हैं अमित भाई ने खोल दिया है, यह है डीप कूल का LT720। डीप कूल का टॉप एंड कूलर है ये, मतलब इससे ऊपर कूलर नहीं आता। तो पावर सप्लाई के लिए यहाँ पर यूज हुई है
कूलर मास्टर की उनकी MW850 गोल्ड रेटेड पावर सप्लाई, जो कि आपको बहुत ही बेहतरीन फुली मॉडल पावर सप्लाई देखने के लिए मिल जाएगी। इस पीसी बिल्ड में लगा दी गई है, लगा दी है भाई, ठीक है। तो सब चीज लगने के बाद ये जो पीसी है ये, ओ माय गॉड, ये ऐसा लगता है और इस हिसाब से चलेगा। कूलर देखो गाइस, बहुत ही प्रीमियम कूलर है। अगर आप इसको यहाँ पर देखो तो इसका जो हेड है ये डिटैचेबल हेड है, ये बाद में भी लगा या उतार सकते हो, सिर्फ लुक्स के लिए, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा ऐसा लुक है, अभी केबल मैनेज नहीं हुई है, सब कुछ ओपन है। इसको आराम से रेडी करते हैं, फिर आपको बहुत ही बढ़िया से शॉट्स दिखाएंगे। फिर आप बोलोगे कि भाई ये जो व्हाइट बिल्ड है, व्हाइट एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन जो है बहुत बढ़िया लग रहा है।